अब देखते हैं भाई क्या करेगा अपना आरएक्स। ठीक ठाक चल जियो, पावर इतनी हो रही, कुछ ना कुछ तोड़ दे जा रही हो। फाड़े चल रहे, फाड़े ट्रक तैयार करने लग रहे। ट्रॉली पूरा लोड है। हाँ भाई, कौन से गेट में चलेगा? चौथा ही में। चौथे आई में जुड़ रहा है ना? ना चौथा में चलेगा। ये चला के दिखावांगे। नहीं, हम चला के दिखाऊंगा भाई। स्टार्टिंग था दूसरे में, दूसरा, तीसरा, चौथा। मैं वीडियो में उस फोड़ दियो बस, भगवान ही चल दियो। अन्य ज्यादा कर दिए, बार बार पावर इतनी हो रही।